سلامي لقوم كرام بدوا في الظلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه أو كما قال وقال الله تبارك وتعالى فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور صدق الله العظيم. عزیز دوستوں, اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کو پیدا کیا اور اس دنیا کے اندر الگ الگ علاقوں میں, الگ الگ بستیوں میں اور الگ الگ خاندانوں میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو تقسیم کیا. قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس منشے کو یوں بیان کیا, یا ایہا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثا وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا. اے لوگوں, ہم نے تم کو مرد اور عورتوں میں الگ الگ پیدا کیا اور ہم نے تمہارے الگ الگ خاندان اور قبیلے بنائے. کیوں بنائے؟ لتعارفوا, تاکہ تمہارا آپس میں ایک دوسرے سے تعارف ہو. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, تم میں سب سے زیادہ عزت والا اللہ کی نگاہ میں وہ ہے جو اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ ڈرنے والا ہو. تو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو الگ الگ خاندانوں میں اور الگ الگ علاقوں میں تقسیم کیا. انسان جہاں رہتا ہے, ایک فطری چیز ہے کہ انسان کو اس چیز سے محبت ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر انسیت رکھی, مانوس ہونے کا مادہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر رکھا. انسان جس کسی کے قریب میں ہوتا ہے اس سے مانوس ہوتا ہے, اس سے اس کو انسیت اور محبت پیدا ہو جاتی ہے. ہمارے جو آپسی رشتے ہیں, خونی رشتے, ان رشتوں کے اندر محبتیں تو ہوتی ہی ہے. اگر ایک لمبے عرصے تک دو الگ الگ خاندانوں کے لوگ ایک ساتھ رہیں تو ان کے درمیان میں بھی محبت پیدا ہو جاتی ہے. یہاں تک کہ اگر آپ جانوروں کو پالیں, بلی کو پالیں, کبوتر کو پالیں, تو جانوروں کو بھی آپ سے انسیت پیدا ہو جائے گی. بلی آئے گی, آ کر بستر پر آپ کے بازوں میں سوئے گی. کبوتر آئے گا, آ کر آپ کے کاندھے کے اوپر بیٹھ جائے گا. اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر میلان کا مادہ رکھا ہے. کسی چیز کی طرف مائل ہونا, متوجہ ہونا, یہ خوبی اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے اندر رکھی ہے. اسی لیے آدمی کو دوسروں سے محبتیں ہوتی. جس گھر میں آدمی رہتا ہے اس گھر سے آدمی کو محبت ہوتی ہے. اکثر لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ نئی جگہ پر ان کو نیند نہیں آتی, کیونکہ ان کو اپنے گھر سے محبت ہوتی ہے. سونے کی ایک جگہ ان کی طے ہے, نئی جگہ پر ان کو نیند نہیں آتی. اسی طریقے سے انسان جس گاؤں میں رہتا ہے گاؤں سے انسان کو محبت ہوتی ہے. اکثر لوگ آج کے سائنس اور ٹیکنالوجی کے ترقی کے اس زمانے میں اکثر لوگوں کے ذہنوں کے اندر ایک سوال ہے کہ بھئی یہ دیہات میں رہنے والے, گاؤں میں رہنے والے کیسا رہتے ہیں, ان کا دل کیسے لگتا ہے گاؤں میں. تو جس طریقے سے ان کا دل شہروں میں لگا اسی طریقے سے ان کا دل بھی گاؤں میں لگ گیا. اور جس کا جہاں دل لگتا ہے وہ چیز انسان کو بھلی لگتی ہے. انسان کو اپنے وطن سے محبت ہوتی ہے, اور وطن کی محبت
इंसान, हर इंसान के अंदर चाहे वो किसी भी मजहब का मानने वाला क्यों ना हो, फितरी है। अरबी का एक मशहूर मकौला है, हदीस तो नहीं है लेकिन मकौला है, हुब्बुल वतनी मिनल ईमान, वतन से मोहब्बत करना ये ईमान का तकाजा है। जिस तरीके से हर मजहब के लोग वतन से मोहब्बत करते हैं अपने अपने, इसी तरीके से मुसलमान भी अपने वतन से मोहब्बत करता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा के रहने वाले थे, अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया मदीना की जानिब हिजरत करने का। मक्का के अंदर काफिरों ने और आपके करीबी लोगों ने आपको बहुत परेशान किया, 13 साल तक सताते रहे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने हुक्म दिया कि हिजरत कर मदीना चले जाए। जिस मौके पर अल्लाह के नबी मदीना जा रहे थे तो बार बार पलट पलट कर मक्का की जानिब देख रहे थे, और देखते हुए ये कहते जाते थे कि ऐ मक्का, अगर अल्लाह तबारक व तआला हिजरत का हुक्म ना देते तो मैं तुझे छोड़कर हरगिज़ ना जाता। और जब फतह मक्का का मौका आया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह मक्का के मौके पर मक्का के बाशिंदों के साथ आपने इंसाफ का मामला किया। जिस वक्त आप मक्का के अंदर फातिहाना अंदाज में दाखिल हुए, वो लोग जिन्होंने अल्लाह के नबी को मक्का के अंदर परेशान किया था, अल्लाह के नबी के हाथ में जब मक्के का पूरा कंट्रोल आ गया तब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों के साथ इंसाफ किया, और उन लोगों के साथ अल्लाह के नबी ने अदल का मामला किया, और उनके साथ अफ़ू दरगुजर का मामला किया। आपने बदला नहीं लिया किसी से, आपने सबको माफ़ कर दिया। तो वतन की मोहब्बत इंसान के अंदर फितरी चीज़ है, हर इंसान को अपने वतन से मोहब्बत होती है और अपने इलाके से हर इंसान को मोहब्बत होती है। हम मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हमको भी अपने वतन से मोहब्बत है, और ये हमारी मोहब्बत झूठी मोहब्बत नहीं है, ज़बानी जमा खर्च नहीं है, बल्कि हम अपने वतन को इतना चाहते हैं कि अगर ज़रूरत पड़ेगी तो हम अपने वतन के लिए अपनी जान भी दे देंगे। और ये क़ुरबानी का जज्बा हमको हमारे बड़ों ने सिखाया। हिंदुस्तान की जंग आज़ादी के अंदर जब अंग्रेज़ इस मुल्क के ऊपर आकर कब्ज़ा कर चुका था, तो इस मुल्क की जंग आज़ादी में हमारे अकाबिरों ने और हमारे बड़ों ने, हमारे महापुरुषों ने बड़ी क़ुरबानियाँ दी उन्होंने, और लाखों की तादाद में 7.5 लाख मुसलमानों ने अपनी जानों की क़ुरबानियाँ दी, तब जाकर हमारा मुल्क आज़ाद हुआ। 2,55,000 उलमा ने अपनी जानों की क़ुरबानियाँ दी, इस्लामिक स्कॉलर्स, तब जाकर हमारा यह मुल्क अंग्रेज़ों के नापाक दलदल से और नापाक चुंगल से आज़ाद हुआ। वतन से मुसलमान मोहब्बत करता है। हमारा ये मुल्क है जिस मुल्क का कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर नाम भारत और इंडिया लिखा हुआ है, और पिछली किताबों के अंदर हमारे इस मुल्क के और भी बहुत सारे नाम हैं। हमारे इस मुल्क को इंडिया भी कहते हैं, और हमारे इस मुल्क को भारत भी कहा जाता है, भारतवर्ष कहते हैं हमारे मुल्क को, और हमारे इस मुल्क का एक नाम जम्बू देवपा, ये भी एक नाम है इस मुल्क का, और इसी तरीके से हमारे मुल्क का एक नाम अजानभा वर्ष भी है। ये अलग बात है कि आज ये कहने में और बोलने में नहीं आता। और इसी तरीके से हमारे इस मुल्क को आर्यावर्त भी कहा जाता है, कई एक नाम है इस मुल्क के, लेकिन सारी दुनिया के अंदर हमारा मुल्क हिंदुस्तान, भारत और इंडिया के नाम से ज़्यादा मशहूर है। अल्लाह तबारक व तआला ने इस मुल्क को बड़ा अजीब व गरीब बनाया। दुनिया के अंदर जितने ममालिक हैं उन ममालिक के अंदर कोई तहजीब या कोई कौम ज़्यादा दिनों तक बाकी नहीं रही, लेकिन हमारा यह मुल्क ऐसा है जो गुज़िश्ता 5,000 साल से रुए ज़मीन पर ज़िंदा है। गुज़िश्ता 5,000 साल से हमारे इस मुल्क की तारीख वाबस्ता है, और इस मुल्क के अंदर हर कौम के लोग, हर मज़हब के लोग आपको मिलेंगे, और इस मुल्क के अंदर अलग अलग तहजीबें, अलग अलग कल्चर आपको मिलेंगे। कोई एक ख़ास किस्म का कल्चर हमारे इस मुल्क की पहचान नहीं है, और कोई ख़ास किस्म का मज़हब या कोई ख़ास मजहबी शनाख्त हमारे इस मुल्क की पहचान नहीं। इस मुल्क के अंदर सैकड़ों मज़ाहिब है, और इस मुल्क के अंदर सैकड़ों तहजीबें, अलग अलग कल्चर है। यहाँ हर 100 किलोमीटर के बाद एक कल्चर बदल जाता है, और हमारे इस मुल्क की सरहदें अतराफ तकरीबन 4,000 किलोमीटर की सरहदें। हमारे इस मुल्क के अतराफ में 9 ममालिक हमें लगते हैं, 9 पड़ोसी ममालिक हमारे अतराफ में, और ये मुल्क पहले ही से महान रहा,
और इस मुल्क के ऊपर अंग्रेज़ों के इस मुल्क में कदम रखने से पहले तक जितने बादशाह, जितने राजा, जितने महाराजा और जितने नवाबों ने इस मुल्क के ऊपर हुकूमत की, उन्होंने इस मुल्क को संवारा और उन्होंने इस मुल्क को तरक्की की डगर पर डाला। हमारा ये मुल्क वो मुल्क है जिसके ऊपर मुसलमानों ने 1149 साल, 1150 साल तक मुसलमानों ने इस मुल्क के ऊपर हुकूमत की। कभी तुर्कों ने, कभी अफ़गानों ने, और कभी मुग़लों ने, और कभी खिलजी ख़ानदान ने, अलग अलग ख़ानदान आए इस मुल्क के ऊपर, अलग अलग राजा महाराजाओं ने, अलग अलग नवाबों और बादशाहों ने इस मुल्क के ऊपर हुकूमत की और इस मुल्क की तहजीब को उन्होंने बचाया और इस मुल्क की एकता को उन्होंने बाकी रखा। जिन जिन राजाओं ने, महाराजाओं ने यहाँ हुकूमत की और जिन जिन नवाबों ने, बादशाहों ने यहाँ पर हुकूमत की, उन सब का एक ही नारा था, हिंदू और मुस्लिम हमारी दो आँखें हैं। इस तरीके से उन्होंने इस मुल्क की एकता को बाकी रखा। इस मुल्क की कसीरुल ये मुल्क कसीर आबादी वाला होने के बावजूद और कई एक तहजीबों का गहवारा होने के बावजूद इस मुल्क के अंदर मोहब्बतें बाकी थी और उन्होंने अपनी बादशाहतों में, अपनी हुकूमतों में उन्होंने हर मज़हब के रस्म व रिवाज को और मजहबी त्यौहारों को उन्होंने रिवाज दिया, जिसके अंदर मुसलमान गैरों के त्यौहारों में और गैर मुसलमानों के त्यौहारों में खुशी से शरीक होते थे और आपसी भाईचारगी और मोहब्बत का वो आपस के अंदर सबूत दिया करते थे। इस तरीके से हमारा ये मुल्क पूरी दुनिया के अंदर आज भी मशहूर है और आज अंग्रेज़ों को जहां साइंस और टेक्नोलॉजी की बहुत सारी बातें समझ में आ गई, उनको ये बात समझ में नहीं आती कि हिंदुस्तान के अंदर इतने मज़हब के मानने वाले, इंडिया के अंदर इतने मज़हब के मानने वाले इतनी मोहब्बत के साथ कैसा मिलजुल कर रहते हैं। आज जबकि हमारे इस मुल्क के अंदर गुज़िश्ता 100 साल से नफ़रतों को फैलाने का काम किया गया और गुज़िश्ता 100 साल से नफ़रतों को आम किया गया, इसके बावजूद भी आज भी इस मुल्क का 95% शहरी और इस मुल्क में रहने वाले 95% लोग मोहब्बत की ज़बान जानते, वो नफ़रतों की ज़बान नहीं जानते, वो आपस में मोहब्बतों से रहना जानते। इस मुल्क के अंदर 29 रियासतें हैं, 29 अलग अलग स्टेट्स हैं इस मुल्क के अंदर और 644 डिस्ट्रिक्ट्स हैं पूरे इंडिया के अंदर, 644 ज़िले। जब ये मुल्क आज़ाद हुआ, आज़ादी के मौके पर हम जिस इलाके के अंदर बैठे हुए, ये हैदराबाद का इलाका, ये इंडिया का इलाका नहीं था, ये अलग से निज़ाम स्टेट कहलाता था ये इलाका, जिसके अंदर महाराष्ट्र में औरंगाबाद तक और कर्नाटका के अंदर गुलबर्गा और बीदर तक इसकी सरहदें मिली हुई थी और ये सारा तेलंगाना का जो इलाका था, ये पूरा का पूरा इलाका निज़ाम स्टेट के नाम से जाना जाता था। और वो जो आंध्रा रायलसीमा के जो इलाके थे, रायलसीमा के कुछ इलाके उधर कर्नाटका के अंदर जो टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाहि अलैह की हुकूमत थी, श्रीरंगापट्टन या मैसूर, उससे मुलहक वो इलाके थे। और ये जो आंध्रा का विशाखापट्टनम, वैजाग वगैरह के जो इलाके थे, ये इलाके अलग थे, वहाँ पर अंग्रेज़ों की हुकूमत थी, अंग्रेज़ों का दबदबा था। चूँकि विशाखापट्टनम के अंदर समंदर है, वहाँ पर आज भी विक्टोरिया और बहुत सारे ऐसे मेमोरियल्स बने हुए हैं। वहाँ पर विशाखापट्टनम पे आप चले जाइए तो आपको अंग्रेज़ों के दौर की पुराने यादें आज भी आपको मिलेगी वहाँ पर। तो वो ये तेलंगाना का जो इलाका था, ये निज़ाम स्टेट कहलाता था, जिसके अंदर महाराष्ट्र के और कर्नाटक के बहुत सारे शहर और बहुत सारे इलाके इसके अंदर मिले हुए थे। जब हिंदुस्तान आज़ाद हुआ 1947 के अंदर, सरदार वल्लभ भाई पटेल जो इस मुल्क के पहले नायब वज़ीर आज़म कह लीजिए या मुल्क के पहले वज़ीर दाखिला होम मिनिस्टर, उन्होंने इंडियन यूनियन के अंदर दीगर रियासतों का इंज़माम करना शुरू किया। उसी दौर के अंदर हमारा ये हैदराबाद जो यूनियन था, हैदराबाद स्टेट, निज़ाम स्टेट, इस स्टेट को इंडिया का एक हिस्सा बना दिया गया। तब से लेकर फिर इस मुल्क के अंदर अलग अलग रियासतें इस मुल्क का हिस्सा बनती गई और राजा रजवाड़ों के जो इलाके थे, नवाबों के जो इलाके थे, वो सारे ख़त्म हो गए और होते होते इस मुल्क के अंदर एक निज़ाम हुकूमत कायम किया गया जिसे जमहूरी निज़ाम कहते हैं। हमारा ये मुल्क जमहूरी मुल्क कहलाया। इस मुल्क की पहचान डेमोक्रेसी बनी
और इस मुल्क के अंदर सेकुलरिज्म का नारा लगाया गया और इस मुल्क के अंदर एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया, एक दस्तूर बनाया गया, एक लॉ और एक कानून बनाया गया, जिस कानून की रोशनी में इस मुल्क के अंदर रहने वालों के हुकूक का तहफ्फुज किया गया, इस मुल्क के अंदर रहने वालों को बराबर सराबर के हुकूक दिए जाने की उसमें वकालत की गई। तो हमारा ये मुल्क 29 रियासतें और 644 अजला और इस मुल्क की कुल आबादी 1,34,51,00,000 से जायद इस मुल्क की आबादी, यानी अब हमारा मुल्क 1 अरब की आबादी के करीब है और चंद सालों के अंदर हमारा मुल्क 150 करोड़ की आबादी वाला हो जाएगा। इस एतबार से हमारा मुल्क पूरी दुनिया में आबादी के एतबार से दूसरा बड़ा मुल्क है। पूरी दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन और सबसे ज़्यादा आबादी चाइना के अंदर, और दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा आबादी हमारे मुल्क की है, भारत की। इस मुल्क के अंदर 134,51,00,000 लोग है और उससे और भी ज़्यादा है, उससे चिल्लर हज़ारों में। दुनिया का दूसरा बड़ा मुल्क है हमारा आबादी के एतबार से, और ज़मीनी रकबे के एतबार से दुनिया का 7वां बड़ा मुल्क है हमारा। हमसे पहले सिर्फ 6 ममालिक ऐसे हैं जिनका रकबा बड़ा है, जिनका एरिया बड़ा है लैंड सर्वे बकिया। उसके अलावा हमारा मुल्क ऐसा है जो इस शुमार के अंदर 7वें नंबर पर आता है, और हर मिनट में हमारे मुल्क के अंदर 51 बच्चे पैदा होते हैं। इस मुल्क की आबादी बड़ी तेज़ी के साथ बढ़ रही है। आज से 10-12-15 साल पहले हमारा मुल्क 92 करोड़ की आबादी वाला था, और आज बड़ी तेज़ी के अंदर इस आबादी के अंदर 40 करोड़ का इजाफा हो गया। 15 से 20 साल के अरसे के अंदर 40 करोड़ पॉपुलेशन बढ़ गया हमारा। हर मिनट के अंदर 51 बच्चे पैदा होते हैं, मरने वालों की तादाद अलग है, और जो बच्चे पैदा होते हैं उनमें जिंदा कितने रहते हैं, मरते कितने हैं, वो तादाद अलग है। इस एतबार से एक दिन के अंदर 2400 घंटे के अंदर हमारे इस मुल्क के अंदर हज़ारों बच्चे पैदा होते हैं। बड़ी तेज़ी के साथ हमारे इस मुल्क के अंदर पॉपुलेशन का इजाफा होता जा रहा है, और हमारा ये जो मुल्क है जहाँ पर 134 करोड़ की आबादी है, इस मुल्क का 70% इंसान ज़िरात पेशा है, किसान है। 70% इस मुल्क की आबादी किसानों की है, और हमारे मुल्क का जो इनकम है, आमदनी है, ये आमदनी तकरीबन हमारे मुल्क को हर साल 75% आमदनी एग्रीकल्चर डेवलपमेंट के ज़रिए से मिलती है। इस मुल्क के अंदर चावल की पैदावार होती है, इस मुल्क के अंदर हल्दी की पैदावार है, इस मुल्क के अंदर गेहूं की पैदावार है, और इस मुल्क के अंदर दालों की पैदावार है, गन्ना बड़ी तेज़ी से, और जिसके नतीजे में शुगर बहुत ज़्यादा यहाँ पर पैदावार इसकी है, आमों की पैदावार। पूरी दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा सेब इंडिया से एक्सपोर्ट होता है, कश्मीरी इलाके से और हिमाचल के इलाके से, और हमारा ये मुल्क पूरी दुनिया के अंदर चावल की पैदावार में सबसे नंबर 1, सबसे ज़्यादा चावल की पैदावार, और पूरी दुनिया में राइस एक्सपोर्टिंग के अंदर इंडिया का नंबर 1 है, और बीफ के मामले में भी, मीट के मामले में, मटन के मामले में हमारा मुल्क दुनिया का दूसरा बड़ा मुल्क है। दुनिया के 234 ममालिक के अंदर हमारा इंडिया एक ऐसा मुल्क है, ब्राज़ील के बाद पहला नंबर ब्राज़ील का है और दूसरा नंबर इंडिया का है, जहां से रोज़ाना कई लाख किलो की तादाद में गोश्त एक्सपोर्ट होता है। और इस मुल्क के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत सारे ज़खायर दिए, मादनी ज़खायर, कुदरती ज़खायर। इस मुल्क के अंदर लोहे की काने, इस मुल्क के अंदर कोयले की काने, और इस मुल्क के अंदर सोने, जवाहरात, हीरों की काने। यही वजह है कि किसी ज़माने के अंदर हमारे मुल्क को अंग्रेज़ बड़फ मनी कहा करते थे। हमारा ये मुल्क अंग्रेज़ों के ज़माने में बड़फ मनी कहा जाता था, सोने की चिड़िया। आज भी हमारा मुल्क सोने की चिड़िया है। सबसे ज़्यादा पैदावार इस मुल्क के अंदर होती है, 70% पैदावार। इसीलिए इस मुल्क के अंदर जो भी हुकूमत बनती है वो किसानों की हमदर्दी के नाम पर आती। कोई कहता है कि हम किसानों का कर्ज़ा माफ़ कर देंगे, कोई कहता है कि हम किसानों का करंट बिल माफ़ कर देंगे, कोई कहता है कि हम किसानों को सब्सिडी देंगे,
कोई कहता है कि हम किसानों को बग़ैर सूदी कर्जा देंगे। हमारे इस मुल्क के अंदर भी आज़ादी से लेकर अब तक जितनी हुकूमतें बनी हैं सारी की सारी किसानों के नाम पर बनी है, क्योंकि इस मुल्क का जो वोटर है और इस मुल्क का जो किसान है वो इस मुल्क का 70% है, और इन किसानों की मेहनतों के नतीजे में इस मुल्क को सालाना 75% आमदनी होती है। और हमारे इस मुल्क के अंदर 79 मजाहिब है, अलग अलग मजहबों के, अलग अलग रिलीजन्स की अगर तादाद कर ले आप, अगर उनको काउंट कर ले तो हमारे इस मुल्क के अंदर 79 अलग अलग मजहब है। कोई मजहब इस्लाम का मानने वाला, कोई मजहब सनातन धर्म का मानने वाला, कोई हिंदुइज्म का मानने वाला, कोई क्रिश्चनिज्म का मानने वाला, कोई ज्यूश को मानने वाला, यहूदीइज्म को मानने वाला, कोई बुद्धिस्ट है, कोई जैन है, कोई पारसी है, कोई कुछ है। इस एतबार से इस मुल्क के अंदर 79 मजहब हमारे इस मुल्क के अंदर पाए जाते हैं। और इसी तरीके से हमारे मुल्क में अगर अलग अलग बिरादरियों को काउंट किया जाए, अलग अलग कबाइल को काउंट किया जाए, अलग अलग बिरादरियाँ कुल मिलाकर 703 अलग अलग बिरादरियाँ हैं हमारे मुल्क के अंदर, और हर बिरादरी का अपना अपना एक वोट बैंक है, हर बिरादरी का अपना अपना एक असर और रसूख है, हर इलाके के अंदर है और हर स्टेट के अंदर है। इसी तरीके से हमारे इस मुल्क के अंदर 23 जबानें हैं जिनको कानूनी हैसियत हासिल है। किसी स्टेट के अंदर वहाँ की कौमी ज़बान स्टेट की फर्स्ट लैंग्वेज मराठी है, किसी स्टेट के अंदर कन्नड़ है, और किसी स्टेट के अंदर तमिल है, किसी स्टेट के अंदर तेलुगू है, और किसी स्टेट के अंदर हिंदी है, किसी स्टेट के अंदर पंजाबी है, अलग अलग। इस मुल्क की जितनी रियासतें हैं हर रियासत की अलग अलग ज़बान है। 29 स्टेटों के अंदर सबसे ज़्यादा उर्दू और हिंदी ज़बान बोली जाती है, और 23 ज़बानें ऐसी हैं जिनको हुकूमत ने कानूनी ज़बान होने की हैसियत उसको दे रखी। इसी तरीके से हमारा ये जो मुल्क है इसका जो GDP है, आमदनी GDP, इस मुल्क के आमदनी के जो ज़राए होते हैं, सरमाए के हुसूल के जो ज़राए, और लोगों की औसत एतबार से लोगों की इनफरादी तौर पर आमदनी के जो मौके हैं, अगर इसको देखा जाए तो इस वक्त हमारे मुल्क का GDP 5% है, 5%। इस मुल्क के ऊपर जब औरंगज़ेब आलमगीर रहमतुल्लाहि अलैह ने हुकूमत की थी 17वीं सेंचुरी के अंदर, जब औरंगज़ेब आलमगीर जिसको आज हमारे इस मुल्क के मुतासिब तारीख दानों ने, जो मुसलमानों को गैर कौमों की निगाहों में कंडम करना चाहते हैं, जलील करना चाहते हैं, जो मुसलमान और हिंदुओं के दरमियान में नफ़रतों को बढ़ावा देना चाहते हैं, ऐसे लोगों ने जो इस मुल्क के अंदर हिस्ट्री लिखी और पुराने दौर को उन्होंने लिखा, उन लोगों को ये नज़र नहीं आता कि जिस औरंगज़ेब के जुल्म को ये खामखा के बदनाम करते हैं। औरंगज़ेब आलमगीर बड़े इंसाफ पसंद बादशाह गुजरे, 51 साल तक इन्होंने इस मुल्क की खिदमत की, इस मुल्क के बादशाह रहे। 17वीं सेंचुरी के अंदर जब औरंगज़ेब आलमगीर रहमतुल्लाही अलैह इस मुल्क के बादशाह थे, तो उस ज़माने के अंदर हमारे इस मुल्क की GDP 27% थी, 27% थी इस मुल्क की GDP। और 18वीं सदी के अंदर 18वीं सेंचुरी के अंदर जब इस मुल्क के ऊपर अंग्रेज़ कब्ज़ा कर लिया, अंग्रेज़ों ने इस मुल्क की GDP को मेंटेन किया मगर कुछ उसके अंदर कमी आ गई थी। 18वीं सदी के अंदर 18वीं सेंचुरी के अंदर इस मुल्क की GDP घटकर 27 से घटकर 23 पर आ गई थी, और तब से लेकर आज तक हमारे इस मुल्क की GDP घट रही है। आज से 10 साल पहले हमारे मुल्क की GDP 8% थी, जो ये 5 सालों में घट के फिर 5 पर आ गई। इसका मतलब ये हुआ कि हमारे मुल्क के अंदर बेरोज़गारी बढ़ रही है, हमारे इस मुल्क के अंदर महंगाई बढ़ रही है, और हमारे इस मुल्क के अंदर आमदनी के वसाइल तंग होते जा रहे हैं, और हमारे इस मुल्क के रहने वालों के ऊपर गुर्बत का दायरा तंग होता जा रहा है, गरीबी बढ़ रही है। पहला एक ज़माना था जब हमारे इस मुल्क का 1 रुपया अमेरिका के 3 रुपये हुआ करते थे, और आज अमेरिका का 1 रुपया हमारे इस मुल्क के 72 रुपये होते हैं, इतनी हमारी करेंसी गिर गई। एक ज़माना था कि हमारे यहाँ का 1 रुपया सऊदी अरब के 4-5 रुपये बनते थे, और आज सऊदी अरब का 1 रुपया हमारे इस मुल्क के 21 रुपये बनते हैं, 20 रुपये बनते हैं। करेंसी घट रही है हमारी, GDP घट रही है हमारी,
औरंगजेब आलमगीर के ज़माने में हमारी जीडीपी बड़ी टॉप लेवल पर थी। आज डॉलर की जो कीमत है या यूरो की जो कीमत है आज या रियाल की जो कीमत है या कोयती दीनार की आज जो कीमत है, औरंगजेब आलमगीर के ज़माने में इंडिया की करेंसी की वो कीमत हुआ करती थी। सबसे ज़्यादा पूरी दुनिया के अंदर बड़ी करेंसी औरंगजेब आलमगीर के ज़माने में इंडिया की करेंसी थी। उसकी वजह ये थी कि इस मुल्क की आमदनी सही हिसाब से चल रही थी और इस मुल्क के अंदर हुकूमतें भी बराबर हिसाब से चल रही थी। अच्छा, हमारे इस मुल्क के अंदर जहाँ 29 स्टेट्स है, 1703 पॉलिटिकल पार्टियाँ हैं। यहाँ पर अलग अलग स्टेट्स लेवल की या इंडिया लेवल की अगर शुमार कर लिया जाए तो सारे मुल्क के अंदर 1703 पॉलिटिकल पार्टीज है जिनके अंदर 65 पॉलिटिकल पार्टीज ऐसी है जो नेशनल पार्टीज कहलाती है। बकिया उसके अलावा और भी बहुत सारी पार्टियां हैं, सैकड़ों की तादाद में छोटी बड़ी पार्टियां, और हर पार्टी ये चाहती है कि अपने अपने इलाके में इलेक्शन लड़ा जाए और इलेक्शन लड़कर लोगों को एक नई रुख पर, एक नई डगर पर डाला जाए। इस मुल्क के अंदर जो सबसे बड़ा मसला है वो गैर तालीम का, इस मुल्क के अंदर जो सबसे बड़ा मसला है, हमारे इस मुल्क के अंदर जो सबसे बड़ा मसला है वो तालीम का मसला है। इस मुल्क के 134 करोड़ आबादी में से 50 करोड़ लोग ऐसे हैं जो अपना नाम लिखना नहीं जानते, जो अंगूठा लगाना जानते हैं, और बकिया जो लोग पढ़े लिखे हैं 80 करोड़ लोग, उन 80 करोड़ लोगों के अंदर से भी आधी आबादी 40 करोड़ से ज़्यादा लोग वो है जो है तो बग़ैर तालीम याफ्ता मगर अंगूठा लगाने के बजाय अपना नाम लिखना जानते हैं। उन्होंने हमारे इस मुल्क के अंदर सबसे बड़ा मसला तालीम का मसला है, क्योंकि दुनिया के अंदर वही मुल्क तरक्की करता है, वही कौम तरक्की करती है जो कौम तालीम के अंदर नुमाया होती। और बड़ी अजीब बात है कि हमारा यह मुल्क पूरी दुनिया के अंदर आबादी के एतबार से दूसरा बड़ा मुल्क है, पॉपुलेशन के एतबार से दूसरा बड़ा मुल्क, लेकिन अभी 2011 के अंदर एक रिपोर्ट निकाली गई थी कि पूरी दुनिया के अंदर मशहूर मशहूर यूनिवर्सिटीज़ कितनी हैं। जब इसकी रिपोर्ट निकाली गई तो हमारे इस मुल्क की एक यूनिवर्सिटी भी टॉप 500 यूनिवर्सिटियों में नाम नहीं आया था किसी का, इतना बड़ा मुल्क होने के बावजूद और इतनी बड़ी डेमोक्रेसी होने के बावजूद पूरी दुनिया की 500 बड़ी यूनिवर्सिटियों में हमारी इंडिया की एक भी यूनिवर्सिटी का नाम नहीं था। और कमाल यह है कि इस वक्त पूरी दुनिया की सबसे ज्यादा ओल्डेस्ट यूनिवर्सिटी इंडिया में, बिहार के इलाके के अंदर नालंदा यूनिवर्सिटी का आपने नाम सुना होगा, नालंदा यूनिवर्सिटी कई हजार साल पुरानी यूनिवर्सिटी है, नालंदा यूनिवर्सिटी आज भी है बिहार के इलाके के अंदर, पत्थरों की इमारत बनी हुई, पहाड़ों को तराश कर उस यूनिवर्सिटी को बनाया गया था किसी ज़माने में, 1,000-1,500-2,000 साल पहले। पूरी दुनिया की सबसे कदीम यूनिवर्सिटी है ये नालंदा यूनिवर्सिटी, लेकिन इसके बावजूद इस वक्त पूरी दुनिया की टॉप 500 यूनिवर्सिटियों में एक भी इंडिया की यूनिवर्सिटी का नाम नहीं। ये हमारे पास तालीम का मेयार। और हमारे पास बेरोजगारी का क्या आलम है? बेरोजगारी का हमारे पास आलम यह है कि 134 करोड़ हमारा मुल्क का पॉपुलेशन है, 1,34,00,000, लेकिन सरकारी नौकरी वाले कितने हैं? 1,70,00,000 लोग सिर्फ सरकारी नौकरी वाले, जिसके अंदर 16,00,000 इंडियन आर्मी की भी पोस्टें हैं। 134 करोड़ में से 1,70,00,000 सरकारी नौकरियां हैं हमारे पूरे मुल्क के अंदर, और बकिया 42 करोड़ लोग वो है जो दूसरी कंपनियों के अंदर मुलाजमत करते हैं, प्राइवेट कंपनियों के अंदर या अपना जाती कारोबार करते हैं। और इसी तरीके से इस मुल्क के अंदर बेरोजगारी का आलम यह है कि इस मुल्क का 82% मर्द, 82% मर्द और 92% औरतें ऐसी है जो महीने में 10,000 से ज़्यादा नहीं कमाते, और ऐसों की तादाद 70 करोड़ के लगभग है। इस मुल्क के अंदर 70 करोड़ लोग ऐसे हैं जो हर महीना 10,000 रुपये से कम कमाते हैं। जाहिर बात है कि एक तरफ महंगाई की मार, एक तरफ गिरानी का बढ़ना, एक तरफ कीमतों के अंदर इजाफा और दूसरी तरफ बेरोजगारियों का मसला, इन सारे मसाइल के अंदर क्या होगा? जो आदमी 10,000 कमाएगा वो आदमी एक महीना भर अपने और अपने परिवार और अपने घर वालों की जिंदगी का बेहतर तौर पर कैसा बंदोबस्त करेगा? आप अंदाजा कर सकते हैं इसका।
एक तो हमारे मुल्क के अंदर तालीम कम, सबसे ज्यादा हमारे मुल्क के अंदर जितनी नर्सरी की जमात जितने प्राइमरी के स्कूल से हमारे मुल्क के अंदर प्राइमरी के स्कूलों के बाद सबसे बड़ी तादाद हमारे इस मुल्क के अंदर इंजीनियरिंग कॉलेजेस की है। और सबसे बड़ा पसंदीदा डिग्री इसको समझा जाता है इस मुल्क के अंदर इंजीनियर बनने को। इंजीनियर जितने बनते हैं डॉक्टर उससे बहुत कम बनते हैं, और दीगर डिग्रियां इसके बाद में। सबसे ज्यादा बड़ी डिग्री जो इस मुल्क के अंदर ली जाती है वो इंजीनियरिंग की डिग्री, और इंजीनियरिंग की डिग्री के अंदर भी अलग अलग शोबे। आपको हैरत होगी सुनकर कि अब तक इस मुल्क के अंदर जितने इंजीनियर बने हैं उनमें से सिर्फ 10% इंजीनियर जॉब पर है, बकिया 90% इंजीनियर बेरोजगार है, कोई जॉब नहीं है उनको। किसी के भी बारे में आप मालूम कर लो, बच्चा क्या पढ़ा हुआ है, इंजीनियर है, क्या करता, कुछ नहीं करता। बच्चा क्या पढ़ा हुआ है, इंजीनियर है, क्या करता, कुछ नहीं करता, बाबा की दुकान में बैठता या छोटा मोटा पार्ट टाइम जॉब कर लेता। 90% इंजीनियर इस मुल्क के अंदर बेरोजगार है, और 85% ग्रेजुएट इस मुल्क का बेरोजगार है, नौकरियां नहीं है। अंदाजा करें कि कहां से नौकरियां होगी। इतना बड़ा मुल्क है, पूरी दुनिया का 7वां बड़ा मुल्क, पॉपुलेशन के एतबार से 2रा बड़ा मुल्क, और पूरे मुल्क के अंदर सिर्फ 1,70,00,000 लोगों को मुलाजमत है, और 42 करोड़ से ज्यादा नौजवान तालीम याफ्ता है। नौकरियां कहां से मिलेगी। इसीलिए गुज़िश्ता 2 सालों के अंदर बहुत सारे मसाइल आए जिसके नतीजे में बड़ी बड़ी कंपनियां बंद हो गई, 2 करोड़ से ज्यादा जॉब का लॉस हो गया। जो प्राइवेट जॉब कर ले रहे थे प्राइवेट सेक्टर के अंदर उनकी भी नौकरियां खत्म हो गई। ये हमारे इस मुल्क के बुनियादी मसाइल है, और ये हमारे इस मुल्क के बुनियादी तौर पर ये वो मसाइल है। अच्छा, इस मुल्क के अंदर जितने लोग पढ़े हुए हैं उनमें से 16,70,00,000 लोग ऐसे हैं जो नौकरियों के इंतजार में हैं, मगर उनको नौकरियां कहीं पर नजर नहीं आती, नौकरियों के मौके नजर नहीं आते। एक तरफ हमारे पास तालीम की कमी का मसला, और दूसरी तरफ हमारे पास बेरोजगारी का मसला, पढ़े लिखे लोगों को भी नौकरियों के ना मिलने का मसला। इसके नतीजे में हमारे इस मुल्क के अंदर 2-4 बुराइयां बहुत तेजी के साथ नौजवानों के अंदर बढ़ रही है। वो क्या क्या बुराइयां हैं। इस मुल्क का 70% नौजवान ऐसा है जो या तो अफियून का, या गांजे का, या चरस का, या हीरोइन का, या अखीर दर्जे में शराब का आदि है। गोया हम इस मुल्क के 70% नौजवानों को हमने तालीम के ना होने के नतीजे में, और उनको मुलाजमतों के ना होने के नतीजे में, हमने नौजवानों को इस स्टेज पर लाकर छोड़ा है कि वो नौजवान अपना गम भुलाने के लिए और अपने आप को तसल्ली दिलाने के लिए क्या करता है, नशा करता है। और ये नशे की जो नशे इस मुल्क के अंदर नशे के बढ़ने का जो गिराफ है वो इस दर्जे खतरनाक है कि सबसे ज्यादा नशा कॉलेजों में और यूनिवर्सिटियों में किया जा रहा है। कई ममालिक के अंदर, कई शहरों के अंदर धावे हुए पुलिस वालों के नौजवान स्टूडेंट्स के पास से, बच्चों के पास से नशा आवर चीजें मिली, और नौजवान शौक के नतीजे में अफियून का, गांजे का इंजेक्शन लेता है। गांजे की बाज़ाब्ता सप्लाई होती है, पता नहीं कहाँ से आता। हुकूमत के कवानीन इतने ज़्यादा, एक्साइज डिपार्टमेंट के कवानीन इतने ज़्यादा सख्त होने के बावजूद नौजवान हमारा बेराहरवी के शिकार है। इसकी बुनियादी वजह क्या है। इसकी बुनियादी वजह है इस मुल्क के अंदर बढ़ने वाली महंगाई। महंगाई की मार से हर इंसान जूझ रहा है, तूल रहा है, लोग परेशान हैं महंगाई की मार से। बेरोजगारी, मुलाजमतें नहीं हैं, कुछ समझ में नहीं आता, और गुर्बत, खत्ते गुर्बत बढ़ रही है। इस मुल्क के अंदर गुर्बत का फीसद देखा गया, दुनिया के 234 ममालिक में गुर्बत की सतह पर अगर देखा जाए तो हमारा ये मुल्क 134वें नंबर पर। इस मुल्क के अंदर 100 लोगों को अगर ले लिया जाए 80 लोग गरीब है, और बकिया 15 लोग मुतवस्सित है, और 5 लोग वो है जो किसी एतबार से मालदार कहलाने के काबिल। गुर्बत का मियार हमारे इस मुल्क के अंदर 80% है। ये वो मसाइल है, ये वो बायोडाटा है आपके सामने जो इस मुल्क का मसला है, इस मुल्क की समस्या है। अब ये सारे मसाइल क्यों पैदा हुए जबकि इस मुल्क के अंदर कुदरती ज़खायर की कमी नहीं है। ये मुल्क किसी ज़माने में सोने की चिड़िया कहलाता था, आज हम इतने गरीब कैसे बन गए।
आज हम इस स्टेज के ऊपर कैसे आ गए और दुनिया के गैर तरक्की याफ्ता ममालिक के अंदर हमारा नंबर, हमारा नाम बिल्कुल ऊपर क्यों आने लगा? इसकी बुनियादी वजह यह है कि आज़ादी के बाद से लेकर आज तक हमारे इस मुल्क को सही लीडरशिप नहीं मिली। सही लीडरशिप के ना होने के नतीजे में आज हमारा मुल्क इस कटघरे के ऊपर आकर ठहरा हुआ है। अगर इस मुल्क को सही लीडरशिप मिलती, अगर हमारे इस मुल्क को ईमानदार कायदीन मिलते और ईमानदारी से हुकूमतें करने वाले मिलते, कौम के पैसे को, पब्लिक प्रॉपर्टी को, पब्लिक का पैसा और कौम का पैसा समझकर हुकूमत चलाने वाले अगर हमारे इस मुल्क को मिलते, तो अल्लाह की कसम खाकर कहता हूँ, अगर 5 साल के लिए भी कोई ईमानदार लीडर हमारे मुल्क को मिल जाए, हमारा मुल्क अगले 5 साल में पूरी दुनिया में सुपर पावर कहलाएगा। क्योंकि हमारे इस मुल्क के पास मैंड पावर भी ज़्यादा है, माइंड पावर भी ज़्यादा है। आपको मालूम है कि इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर माइक्रोसॉफ्ट की सबसे बड़ी कंपनी, माइक्रोसॉफ्ट का जो सीईओ है सत्या नादेला, वो हमारे इंडिया का है। गूगल जो कंपनी है, सर्च इंजन गूगल, गूगल की कंपनी का जो सीईओ है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, उसका जो सीईओ है सुंदर पुचारी, वो भी आपके इंडिया का रहने वाला है, आपके इंडिया का है वो। और बड़ी बड़ी जो कंपनियां हैं अरब दुनिया के अंदर, गल्फ के अंदर, मिडिल ईस्ट के अंदर और यूरोप के अंदर जितनी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, हर बड़ी बड़ी कंपनियों के अंदर जो बड़े बड़े ओहदों पर है, वो आपके इंडिया से ताल्लुक रखने वाले। अल्लाह ताला ने इस मुल्क के अंदर रहने वालों को माइंड पावर बहुत ज़्यादा दिया। इस मुल्क के अंदर रहने वालों का दिमाग बड़ा ज़्यादा चलता है। यही वजह है कि दुनिया की कोई ताकत ने आज तक हमको तोड़ा नहीं। 5,000 साल पुरानी हमारी तारीख है, हमारा इतिहास है। 5,000 साल में हम अपनी अपनी तहजीबों के साथ जिंदा है। इंशाल्लाह दुनिया जब तक बाकी रहेगी, इस मुल्क के रहने वाले जिंदा रहेंगे इसी शान के साथ। हमारे पास मैन पावर भी है, पूरी दुनिया के अंदर दूसरे नंबर की सबसे बड़ी आर्मी इंडिया के पास, 18 लाख इंडियन आर्मी है हमारे पास। पूरी इतनी आर्मी तो अमेरिका के पास भी नहीं है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मुल्क ऐसा मुल्क है जिसके पास न्यूक्लियर बम है। आपको मालूम है न्यूक्लियर बम की ताकत क्या है? अगर न्यूक्लियर बम को पत्थर के पहाड़ के ऊपर भी डाल दिया जाए तो राख से भी ज़्यादा जलील हो जाए वो। हमारे मुल्क के पास फौजी ताकत है, हमारे पास मैन पावर है, हमारे पास मैन पावर है। इन सारी चीज़ों के बावजूद हमारे पास कुदरती ज़खायर है। आज भी इस मुल्क के इतना बड़ा रकबा है हमारा मुल्क, ऑलराउंड हमारा मुल्क तकरीबन 4,000 किलोमीटर की सरहदें रखता है। इस मुल्क की अलग अलग रियासतों के अंदर कुदरती ज़खायर, आपको मालूम है आज पूरी दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा पेट्रोल पैदा किया जाता है अरब ममालिक से। लेकिन एक ज़माना ऐसा भी था जहां इंडिया से पेट्रोल सऊदी अरब को एक्सपोर्ट हुआ करता था, मालूम है आपको। यहाँ पर कुदरती ज़खायर, पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा गैस आपका इंडिया एक्सपोर्ट करता है, LPG गैस, जो पूरी दुनिया के अंदर बहुत सारे ईंधनों का हिस्सा बनता है। आज भी कई मिलियन नहीं बल्कि कई बिलियन मकाब मीटर गैस हमारा इंडिया सप्लाई करता है। सोने के बड़े बड़े ज़खायर हमारे इस मुल्क के अंदर है। और पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा लोहा आपका इंडिया पैदा करता है। जितने समंदरी शहर है इंडिया के अंदर, जहाँ पर हार्बर है, वहाँ देखिए आप, 1,00,000 टन की कश्तियाँ यहाँ से जापान और चाइना जाती है, 1,00,000 टन का सोना लेकर। इस मुल्क के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने ये सारी कुछ चीज़ें दे दी और कई एक चीज़ों का गहवारा अल्लाह ने इस मुल्क को बनाया। मगर इस मुल्क का, इन सारी खूबियों के बावजूद, हमारे इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला आज़ादी के बाद से लेकर अब तक यही रहा कि हमारे इस मुल्क को सही लीडर नहीं मिला। जो लीडर हमारे इस मुल्क को नाकामी की पस्तियों से उठाकर कामयाबी की बुलंदियों तक लेकर जाता, ऐसा लीडर हमको नहीं मिला। हमने तरक्की तो की तालीम के मैदान के अंदर, ज़िरात के मैदान के अंदर, सियासत के मैदान के अंदर, लेकिन हमारी तरक्की का फ़ीसद बहुत कम रहा। जितना हम तरक्की कर सकते थे आज़ादी के इन 70-75 सालों में, हमने उस तेज़ी के साथ तरक्की नहीं की। और अगर हमको सही लीडरशिप मिल जाए तो हम बड़ी तेज़ी के साथ आगे भी तरक्की कर सकते हैं। अब हमारे इस मुल्क के अंदर इलेक्शनों का मौका आ रहा है, और इलेक्शन क्या होता है, 5 साल के अंदर एक मरतबा हमको अपनी ताकत के मुजाहरे का मौका मिलता है। 5 साल में एक मरतबा हमें मौका मिलता है स्टेट लेवल पर गवर्नमेंट को चुनने का, और इन्हीं 5 सालों में हमें एक मरतबा मौका मिलता है मरकज के अंदर सेंट्रल लेवल पर गवर्नमेंट को चुनने का। और ये जो हुकूमतें बनती हैं, हम जिसे चुनते हैं, गोया अगले 5 साल के लिए हम इस मुल्क की तकदीर और अपनी तकदीर उनके हाथों में दे देते हैं।
हम उनके हाथ में पूरी रियासत को या पूरे मुल्क को थमा देते हैं और हम उनसे ये कहते हैं कि ये 5 साल के लिए तुम्हारे हाथ में है, तुम इसको जैसे चाहे वैसे इस्तेमाल करो। इसीलिए इस मुल्क के हर शहरी की जिम्मेदारी क्या होनी चाहिए, आप जिसके हाथ में भी हुकूमत दें, आप किसको वोट डालना है, कौन सी पार्टी को वोट डालना है, वो आपकी मर्जी है। वो जुमा के स्टेज से नहीं बयान किया जाता हो, और वो बोलना इलेक्शन कमीशन के रूल्स के हिसाब से गलत भी है, हम नहीं बोलेंगे, वो आपका इख्तियार है वोट किसको डालना, मगर हम इतना ज़रूर बोलेंगे कि वोट ऐसी पार्टी को डालिए आप, या वोट ऐसे कैंडिडेट को डालिए जो कैंडिडेट ईमानदार हो, जो कैंडिडेट कौम का जज्बा रखने वाला हो, जो कैंडिडेट आपको तरक्कियों के मनाजिल तय कराने वाला हो, और जो पार्टी आपको और आपकी रियासत को और आपके मुल्क को तरक्कियों की मनाजिल पर ले जाने वाली हो। जिन हुकूमतों के बनने के बाद हमारे नौजवानों की बेरोजगारियां का मसला ख़त्म हो, हमारे मुल्क के अंदर जो महंगाई बढ़ रही है ये महंगाई का मसला ख़त्म हो, हमारे इस मुल्क के अंदर जो आए दिन कत्ल व गारतगरी के वाकयात पेश आ रहे हैं, चैनों को छीन लिया जाना, चलते चलते किसी के ऊपर हमला कर देना, किसी की पाकिट मार लेना, या कहीं पर डाका हो जाना, या किसी की जानों का महफूज नहीं होना, और सबसे बड़ी बात हमारी इस मुल्क की जो बेटियां हैं, हमारी बच्चियां, हमारी बेटियां, इनकी हिफाजत, इनकी इज्जत, ये सबसे बड़ा मसला है। आप ऐसी पार्टी को वोट दीजिए जो पार्टी आपकी बच्चियों की हिफाजत कर सके, जो आपके लिए लॉ एंड आर्डर को कंट्रोल कर सके, जो मुजरिमीन को कैफर किरदार तक पहुँचा सके, जो जालिमों के बढ़ते हाथों को जुल्म करने से रोक दे। ऐसी पार्टियों को वोट देना ये आपका बुनियादी फरीजा है, और ये आपका ही नहीं बल्कि इस मुल्क के हर शहरी की जिम्मेदारी है कि आपके पास जो भी वोट मांगने को आएंगे आप ईमानदार आदमी को वोट दीजिए। और अगर सेंट्रल लेवल पर इलेक्शन हो रहा हो, मुल्की सतह पर इलेक्शन हो रहा हो, तो आप ऐसे कैंडिडेट को वोट दीजिए कि जिस कैंडिडेट को वोट देने के बाद आप मुल्क की खिदमत के लिए बेहतरीन हुक्मरानों का इंतखाब कर सके। शरीयत के अंदर वोट की 4 हैसियतें। हम मुसलमान ये समझते हैं कि वोट डाले डाले, नहीं डाले नहीं डाले, किसी की हुकूमत बन जाए हमको क्या करना है, हम में से अक्सर मुसलमानों का ये ख्याल है। यही वजह है कि हम मुसलमान आबादियों के अंदर वोटिंग का जो फ़ीसद है बहुत कम है, हमारे लोग बड़े कम लोग वोट डालते हैं, और हमारी औरतें तो तकरीबन वोट डालती ही नहीं, हमारी बहनें गवारा ही नहीं करती कि कम से कम 5 साल में एक मरतबा घर से बाहर निकला जाए और थोड़ी देर के लिए क्यों ना हो लाइन में खड़ा जाए और मुल्क के वास्ते एक अच्छी पार्टी को या एक अच्छे लीडर को हुकूमत करने का मौका दिया जाए। हम मुनासिब ही नहीं समझते उसे, हम ये समझते हैं कि इससे हमारा क्या ताल्लुक, हमको क्या करना है इससे। मेरे भाइयों, हमको इससे बहुत कुछ करना है, याद रखो ये वोट की ताकत क्या है, शरीयत के एतबार से गवाही है गवाही। आप जिस किसी को वोट देते हो ना, आप वोट नहीं देते बल्कि आप गवाही देते हैं कि मैंने जिसको वोट डाला है ये बड़ा काबिल है, ये ईमानदार है, वोट गवाही है आपकी। और दूसरा क्या है, वोट आपका मशवरा है। अल्लाह के नबी ने फरमाया अल-मुस्तशारु मुतमन, अगर किसी इंसान से मशवरा मांगा जाए तो उस इंसान को ईमानदार होना चाहिए, अमानतदारी से मशवरा दे, मशवरा देने के अंदर खयानत ना करे। आप जिस किसी को वोट दे रहे हो आपका ये वोट मशवरे की हैसियत रखता है, लिहाजा आप किसी को गलत मशवरा देना हराम है इस्लाम में, और गलत आदमी को वोट देना भी क्या हो गया, हराम हो गया। इसी तरीके से आपका वोट शहादत है, गवाही है। इस्लाम के अंदर अल्लाह के नबी ने फरमाया शिर्क के बाद सबसे बड़ा गुनाह माँ बाप की नाफरमानी करना और झूठी गवाही देना। जिस तरीके से झूठी गवाही देना हराम है, दो आदमी आए, एक आदमी ने दूसरे के ऊपर अदालत में मुकदमा डाल दिया कि साहब इसने मेरे इतने पैसे लूट लिए। अब दो आदमी अदालत के अंदर गए, झूठ मूठ का मुकदमा था, वो 10 लाख का उसने केस डाल दिया कि इसने मेरे 10 लाख रुपए डुबा दिए, अदालत मुझे इससे 10 लाख रुपए लौटाए, 10 लाख रुपए मुझे दिलाए। ये मुकदमा गया अदालत के अंदर। अब वो बेचारा जो सेकंड पार्टी है वो ये कहता है कि साहब मैंने नहीं लिए इसके 10 लाख रुपए। अब अदालत क्या करेगी, मुकदमा डालने वाले से पूछेगी कि तुम्हारे पास विटनेस कौन है, गवाह कौन है। अब उसने दो आदमियों को लाया, लाकर कहा कि यार तू मेरे हक में गवाही दे दे, मैं तुझे 1 लाख रुपए दे दूंगा। दो विटनेस को पकड़ कर लाया और उनसे कह दिया कि तू 1 लाख, तू 1 लाख, 1-1 लाख रुपए दे दूंगा। अब वो आदमी था बेरोजगार, उसने ये सोचा कि बैठे जगह झूठी तो गवाही देना है, उससे बढ़कर क्या है, झूठी गवाही दे दूंगा, बैठे जगह 1-1 लाख रुपए मिल जाएंगे। कब मिलने वाले 1 लाख रुपए, कितनी मेहनत के बाद कमाने वाले। दो आदमी आए, आकर उन्होंने झूठी गवाही दे दी।
अब ना हक उस बेचारे के पास देने के लिए कुछ नहीं था। अदालत ने हुक्म दिया, पुलिस की निगरानी में उसकी प्रॉपर्टी को जब्त कर लिया गया। 10 लाख रुपए उसके वसूल करके इस आदमी को दिए गए। अब इसने 2 झूठे गवाहों को 1-1 लाख रुपए दे दिए, 8 लाख रुपए समेट कर चलता बड़ा, झूठी गवाही दिया ना। अल्लाह के नबी ने फरमाया, शिर्क करने के बाद फजतनिबू रिजसा मिनल औसान वजतनिबू औलज़ूर, शिर्क करने के बाद सबसे बड़ा गुनाह झूठी गवाही देना है। झूठी गवाही के जरिए से किसी के खानदान को तबाह करना, झूठी गवाही के जरिए से किसी के हक को मार लेना, इंसान दुनिया में तो कर सकता है, क्या मरने के बाद भी करेगा? इंसान अदालतों की निगाहों पर पर्दा डाल सकता है, क्या अल्लाह की निगाह के ऊपर भी पर्दा डाल सकेगा? हरगिज नहीं डाल सकेगा। ये होने वाला है। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान को झूठी गवाही नहीं देनी चाहिए। तो मेरे भाइयों, हमारा ये जो वोट है ना, ये वोट हमारा एक शहादत भी है। अगर हम गलत कैंडिडेट को वोट डालेंगे तो याद रखिए हमने गलत गवाही दे दी, झूठी गवाही दे दी। और इस्लाम में झूठा मशवरा देना, गलत मशवरा देना हराम, झूठी गवाही देना भी हराम। इसी तरीके से हमारा ये वोट सिफारिश है, सिफारिश। अहादीस के अंदर है कि अगर तुम में से किसी आदमी को किसी की सिफारिश करने का मौका मिल जाए तो नेक कामों में सिफारिश करो, गलत कामों में सिफारिश मत करो, गुनाह के कामों में सिफारिश मत करो। तआवनु अलल बिर्री वत्तक्वा, नेकी के कामों में, तकवे के कामों में मदद करो, गुनाहों के कामों के अंदर मदद मत करो। अगर आप गलत कैंडिडेट को वोट डालेंगे तो गोया आपने गलत आदमी की सिफारिश कर दी। और अगर इंसान अपने एतबार से गुनाह कर लेगा तो वबाल भी उसके एतबार से होगा। और अगर कोई आदमी पब्लिक लेवल पर गुनाह करेगा तो सारे लोगों का वबाल भी इसी आदमी के ऊपर आएगा। इसलिए वोट डालने वाले ये हरगिज़ मत समझे कि मेरा वोट है, मेरी मर्ज़ी है, मैं जिसको चाहूँगा डाल लूँगा। नहीं, ये वोट यकीनन आपका है मगर मर्जी आपकी नहीं है। आपको शरीयत यहाँ पर यह मशवरा देती है कि यह वोट एक सिफारिश है, आप नेक आदमी की सिफारिश कीजिए, सही आदमी की सिफारिश कीजिए। यह अलग बात है कि आज के ज़माने में हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान और अली रज़ी अल्लाहु अन्हुमा जैसे लीडर मौजूद नहीं रहे, मगर जो लीडर भी आज के ज़माने में मौजूद है, जो पार्टियां भी आज के ज़माने के हिसाब से मौजूद है, उनमें जो अच्छे लीडर है, जो अच्छी पार्टियाँ हैं, उनको वोट देना आपकी ज़िम्मेदारी। और शरी एतबार से वोट की चौथी हैसियत वकालत की है। आप गलत आदमी को कभी अपना वकील नहीं बनाते। आपने कोई केस कर दिया, आपका मुकदमा कोर्ट में चला गया, आप कैसे आदमी को वकील बनाएंगे? आप ऐसे आदमी को वकील बनाएंगे जो आपको मुकदमे में कामयाबी दिलाने वाला हो, आपको बाइज्जत बरी करवाने वाला हो। ऐसे लोगों को आप तलाश करेंगे अपने मुकदमे के वास्ते। ये वोट भी क्या है? वकालत है। हम जिस आदमी को वोट डालते हैं ना, इस आदमी को अगले 5 साल के डेवलपमेंट के लिए, अगले 5 साल के लिए हम इस आदमी को चुनते हैं। याद रखो कि अगर हम गलत आदमी को वोट डालेंगे तो हमने गलत आदमी को वकील बना दिया, और अगर गलत आदमी को आप वकील बनाएंगे तो मुकदमे में उन आपको हरा देगा, आपको रुसवाई का और नाकामी का सामना करना पड़ेगा। इसीलिए मेरे भाइयों, वोट एक ताकत है। और गुज़िश्ता 5 साल के बाद, 2014 से लेकर ये 2019 आ गया, इन 5 सालों में हमने जो कुछ हालात देखे हैं, इस मुल्क के ऊपर जो कुछ हालात आए, अब उन हालात को बदलने का वक्त है। इस मुल्क के हर शहरी की जिम्मेदारी है, हम मुसलमानों की जिम्मेदारी है, हम अपनी वोट की एक एक ताकत का भरपूर इस्तेमाल करें। 2014 में जो हमारे बच्चे 18 साल के नहीं थे, अब 18 साल के बन गए, पहली फुर्सत में जाकर वोटर आईडी बना ले, वोटर आईडी बना दे, इलेक्शन कमीशन में अपना नाम दर्ज करवा दे। जब आपका इलेक्शन कमीशन में नाम आ जाएगा तो उसके बाद आप वोट डालने के लिए जाएंगे। आपके पास वोटर आईडी होना ज़रूरी नहीं है, बस लिस्ट में आपका नाम आ गया। उसके अलावा जो 12 अलग अलग आईडी कार्ड्स है जो हमारी हुकूमतों की जानिब से जारी किए जाते हैं शहरियों के वास्ते, कोई भी आईडी कार्ड आप लेकर जाइए, आप जाकर वहाँ पर वो बताकर अगर वोटिंग लिस्ट में आपका नाम होगा तो आप वोट डाल सकते हैं। और वोट डालने के मौके पर यह भी याद रखें कि अक्सर ऐसा होता है कि हमारा वोट बिखरने की वजह से उसका रिजल्ट हमें नज़र नहीं आता। अलग अलग कैंडिडेट्स को हम वोट डाल देते हैं, मेरी पसंद का एक कैंडिडेट है मैंने उसको वोट डाल दिया, इनकी पसंद का एक कैंडिडेट है इन्होंने उसको वोट डाल दिया, मेरे भाई की पसंद का एक कैंडिडेट है उन्होंने अलग को वोट डाल दिया। एक घर के अंदर 4 लोग हैं, चारों ने एक को वोट नहीं डाला, चारों ने चारों को अलग अलग वोट डाला। इसके नतीजे में क्या होगा? आपकी वोट की ताकत बिखर जाएगी। आप अपनी वोट की ताकत को मजबूत कीजिए, मशवरे से मशवरे कीजिए, और ऐसे लीडर को वोट डालिए कि अगर आपका वोट उसको जाए तो वो कम से कम जीतना उसके हक में बेहतर हो।
आपका वोट उसको जिता सके। अगर आप अपने वोटों को बिखर देंगे, आपने देखा होगा अभी हमारे रियासत का एमएलए का इलेक्शन हुआ था, बाज़ इलाकों के अंदर 30 वोटों की वजह से एमएलए की सीट जीतते जीते हार गए। धर्मपुरी के इलाके के अंदर कितने वोट, 290 वोटों से हारे उन्होंने, हारने वाले साहब। तो हम ये तो समझते हैं ना कि भाई वोट ही है ना, किसको भी डाल लेंगे, इन्हों भी अच्छे से ना, उन्हों भी अच्छे ही है ना। तो हमारा वोट जाकर कभी कभी क्या कर देता है, अपनी ताकत को खो देता है, हमारा वोट जाकर अपनी ताकत का दम तोड़ देता है। इसलिए वोट ऐसी पार्टी को डालो, ऐसे लीडर को डालो और एक बनकर डालो, ताकि आपका वोट एक रिजल्ट बता सके। और हर कौम इस मुल्क के अंदर इलेक्शन से पहले लीडरों से अपने मुतालबात राइटिंग में लेती है, लेकिन अजीब बात है पूरे मुल्क के अंदर, हिंदुस्तान के अंदर मुसलमान एक कौम ऐसी है जो मुंह में ललीपॉप अगर पकड़ा दिया जाए, झूठ मूठ के वादे कर दिए जाए तो भरोसा कर लेते हैं। आज़ादी के बाद से 70-75 साल से यही हो रहा हमारे साथ। हम अब तक अपनी ताकत को जोड़ नहीं सके और अपनी ताकत के नतीजे में सामने वालों से हमने अपने मुतालबात को मनवा नहीं सके। मेरे भाइयों, ऐसा बिखरते रहेंगे तो याद रखना बिखरने वालों की दुनिया भी कदर नहीं करती, और जो कौमें मिली हुई रहती है उनके सामने वक्त की हुकूमतों को आकर टिकना पड़ता है, झुकना पड़ता है उनके सामने। और साथ ही साथ ये बात भी याद रख ले, जब वोट की हैसियत दीन इस्लाम के एतबार से शहादत की है, वकालत की है, सिफारिश की है, तब ऐसी सूरत के अंदर पैसे लेके झूठी गवाही देना हराम, पैसे लेके वकालतगिरी करना हराम, पैसे लेके सिफारिश करना हराम, इसी तरीके से पैसे लेके किसी को वोट डालना भी हराम। अक्सर नौजवान बच्चे सवाल कर रहे कि हम पार्टियों की कैनवेसिंग में जा रहे, हमको रोज़ाना वो लोग कुछ दे देते, हम इसको इस्तेमाल कर सकते क्या? आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। आप जिस पार्टी की कैनवेसिंग में जा रहे हो, अगर वो पार्टी पूरी कौम के लिए और इस मुल्क के तमाम बाशिंदों के लिए बेहतर है, तो आपके इस जाने पर आपको सवाब भी मिलेगा, याद रखो, लेकिन पैसे मत लो आप। और अगर आप जिस पार्टी के पीछे जा रहे हैं, ये पार्टी लोगों को लड़ाना चाहती है, लोगों के दरमियान में फसाद कराना चाहती है, मुल्क को तोड़ना चाहती है, मुल्क की एकता को ख़त्म करना चाहती है, तो आपका ऐसी पार्टी को सपोर्ट करना हराम है बिल्कुल। पैसे लेना तो बहुत बात की बात हो गई। और सबसे आखिरी बात, इलेक्शन आते रहेंगे, जाते रहेंगे, आज़ादी से लेकर अब तक सैकड़ों इलेक्शन आए चले गए, बहुत सारी हुकूमतें आई चले गई। एक मसला ये भी है कि इलेक्शन से पहले आप अपने आप को साइकोलॉजी के तौर पर, नफ्सियाती एतबार से अपने आप को आप कमज़ोर ना समझें। आपका काम है वोट डालना, वोट डालें। अल्लाह तबारक व तआला ने फैसले कर दिए हैं हुकूमतें कौन करने वाले। और याद रखो, हमारे वोटों से हुकूमतें नहीं बनती, हमारे आमाल से हुकूमतें बनती। अल्लाह के नबी ने हमें यह दर्स दिया, आमालुकुम उम्मालुकुम, अगर तुम्हारे आमाल दुरुस्त हो गए तो तुम्हारे लीडर भी दुरुस्त होंगे, और अगर तुम्हारा अमल बिगड़ गया तो तुम्हारे ऊपर लीडर भी बिगड़े हुए मिलेंगे। इसीलिए हम मुसलमान अपने आमाल का जायज़ा लें, हम सबसे पहले अपने आमाल का मुहासबा करें और हम तौबा करें अल्लाह तबारक व तआला से, अपने आमाल को हम सुधार लें, अल्लाह तबारक व तआला हालात को खुद ब खुद सुधार देंगे। याद रखिए, ये इस्लाम उस वक्त भी ज़िंदा था जब दुनिया में कैसर व किसरा की सुपर पावर ताकतें थी और मुसलमान मक्का मदीना में मुट्ठी भर थे, जब भी ये इस्लाम ज़िंदा था, आज भी ये इस्लाम ज़िंदा है और मुसलमान भी बाकी है, इंशाल्लाह क़यामत तक बाकी रहेगा। तू ना मिट जाएगा ईरान के मिट जाने से, नशे को ताल्लुक़ नहीं पैमाने से। किसी इस्लामी मुल्क के फना होने से मुसलमान फना नहीं होता, हालात जो आते हैं हमारे आमाल की वजह से। हम तौबा करें, और आइंदा जुमेरात को इलेक्शन है, मई के महीने के अंदर रिजल्ट आ जाएगा, किसकी हुकूमत बनी, कौन कामयाब हुए, कौन नामुराद हुए। अभी से अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें। अल्लाह के नबी ने हमें एक दुआ याद दिलाई, अल्लाहुम्मा लम तुसल्लित अलैना मन लम यरहमना, ऐ अल्लाह हमारे ऊपर ऐसे लीडरों को मुसल्लत मत कीजिए जो लीडर हमारे ऊपर रहम नहीं करते। आप ये दुआ करना चाहिए। और जो बातिल ताकतें, जो बातिल पार्टीज आ रही है डर खौफ दिलाने के वास्ते, ऐसे लोगों के लिए दुआ करो, उनको जहन में रखो, और वो जो हमको नुकसान पहुंचाना चाहते हैं उसको भी जहन में रखो, और ये दुआ करो उनको जहन में रखकर, अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फी नुहूरिहिम व नऊदु बिका मिन शुरूरिहिम, ऐ अल्लाह उनकी प्लानिंगों में उन्हीं को आप लपेट दीजिए और उनके शर से हमारी हिफाजत फरमाइए। और याद रखिए, अल्लाह तबारक व तआला का ऐलान है, वमकरू वमकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। इस्लाम के दुश्मन, मुसलमानों के दुश्मन, अल्लाह के दुश्मन, उसके नबी के दुश्मन, पाकीज़ा शरीयत के दुश्मन, वो अपनी चाल चलते रहेंगे। अल्लाह तबारक व तआला भी चाल
حال چلنے والا ہے اللہ تعالیٰ بھی بہترین تدبیر کرنے والا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی تدبیر غالب آ کر رہے گی الیکشن آئے گا آپ کے ذمے میں ووٹ ڈالنا ہے آپ صحیح پارٹی کو ووٹ ڈالیے آپسی مشورے سے ووٹ ڈالیے ووٹوں کی طاقتوں کو بکھرنے مت دیجیے اور اپنے آپ کو نفسیاتی طور پر آزاد رکھیے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے خوف کھانے کی ضرورت نہیں ہے یہ مسلمانوں کو ڈرانے والی ہزار حکومتیں آئی دنیا میں چلے گئی الحمدللہ ہم کل بھی زندہ تھے آج بھی زندہ ہے قیامت تک انشاءاللہ ہم زندہ رہیں گے اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو زندگی دی ہے وہ زندگی گزار کر ہی مریں گے ہم ہاں اگر اللہ نے ہماری موت ان کے ہاتھ میں اگر رکھ دی تو میرے اور آپ کے ہزار تدبیریں کرنے کے باوجود بھی ہم اس کو ٹال نہیں سکتے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے رہیے اور اپنے اعمال کا محاسبہ کرتے رہیے توبہ کیجیے اگر آپ اپنے بیوی بچوں پر ظلم کر رہے ہیں اپنے ماتحتوں پر ظلم کر رہے ہیں پڑوسیوں پر ظلم کر رہے ہیں تو یاد رکھو اللہ تعالیٰ آپ پر ظالم حکمرانوں کو مسلط کر دیں گے اور اگر آپ نے سب کے ساتھ انصاف کر دیا آپ کا عمل سدھر گیا اللہ تعالیٰ آپ کے لیڈروں کو بھی سدھرائیں گے ہم اخیر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس ملک کے تمام باشندوں کو ووٹ کی حیثیت اور اس کی طاقت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس ملک کے الیکشن میں اللہ تعالیٰ ایسے لیڈروں کو کامیاب فرمائے ایسی پارٹیز کو اللہ کامیاب فرمائے جو اس ملک کے اندر اکتائی پر امن اور بھائی چارگی پر محبت پر اور اس ملک کے تمام باشندوں کے لیے یکساں طور پر ڈیولپمنٹ کے نظریے کے اوپر عقیدہ رکھنے والی ہو فکر رکھنے والی ہو ایسے ہی لیڈروں کو اللہ تعالیٰ اس ملک کے اگلے حکمرانوں کی شکل میں چن لے اور ان کو طے فرما دے اور اللہ تعالیٰ ایسی پارٹیوں سے ایسے لیڈروں سے ہماری اور ہمارے اس ملک کی حفاظت فرمائے جو اس ملک کے اندر پھوٹ ڈالنا چاہتے ہیں لوگوں کو لڑانا چاہتے ہیں اس ملک کے نوجوانوں کو بے روزگار بنانا چاہتے ہیں اور اپنے ذاتی مفادات کے واسطے وہ پتہ نہیں کیا کیا کرنا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ جس طریقے سے 5000 سال سے ہمارا یہ ملک امن کا گہوارہ ہے اور اپنے اپنے الگ الگ مذہب کے ماننے والوں کے باوجود الگ الگ تہذیبوں کے فالوورس کے باوجود 5000 سال سے ہمارا یہ ملک آج بھی باقی ہے اللہ تعالیٰ جب تک دنیا باقی رہے اس وقت تک ہمارے اس ملک کو اللہ تعالیٰ باقی رکھے اور بری نظروں سے اس ملک کی حفاظت فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین